सो हेलो गाइस, ये है हमारा नया चैनल और आज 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 हम गेमिंग वीडियोस आज से हम स्टार्ट करेंगे। मैं हूँ टेक्निकल वरुण और मेरे साथ है टेक्निकल तनिष्क। तो हमारा ये सेकंड चैनल है, हम दोनों का कंबाइंड हम इस पर वीडियोस डालते रहेंगे। तो आप प्लीज़ सब्सक्राइब करें हमें और लाइक करें। तो आज हमारा फर्स्ट वीडियो और फर्स्ट चैलेंज हम करने वाले हैं आज शॉटगन चैलेंज। एनी शॉटगन चैलेंज, दूसरी गन्स अलाउड नहीं है। तो चलिए स्टार्ट करें तनिष। हाँ गाइस, तो गाइस ये हमारा पहला वीडियो होने वाला है। हम पहले इससे पहले टेक के वीडियोस बनाते थे, जैसे दूसरी चीज़ों की अनबॉक्सिंग। अब ये हमारा नया चैनल है, हम दो चैनल अब हैंडल करने वाले हैं। टेक्निकल वरुण है हमारे साथ, हम दोनों गेमिंग के वीडियोस डालेंगे, फ्री फायर के वीडियोस डालेंगे। तो गाइस इसे एंजॉय करिए और इसका लुत्फ उठाइए। तो चलिए गाइस स्टार्ट करें तनिष। या चलिए। ओहो मोड अच्छा लो। अगला गाइस चैलेंज होने वाला है हमारा एडम एंड ईव चैलेंज। उसमें हम एडम एंड ईव चैलेंज करेंगे, मतलब जैसे वरुण एडम लेगा और मैं ईव लूँगा, या फिर मैं एडम लूँगा ये ईव लेगा। और हम उसमें ट्राई करेंगे भूया करने का, और ट्राई करेंगे 5 या फिर 6 से ऊपर किल करने का। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करते हैं, अपना प्यार देते रहे गाइस। मैं 3rd नंबर पे हूँ। हाँ। अरे यार शिट, अभी देख तो दोनों के 58 बैचेस है। मेरे नहीं है 58। अरे मेरे ऊपर वाला का भी देखना भाई। भाई मेरा मोबाइल क्यों लैग कर रहा है भाई। तेरे को तो कोई यूं ही आके पहन जाएगा तनिष्क मस्त तरीके से। क्या करे, लाइफ ही नुबड़ो जैसी हो गई है। हमारी तो नहीं है आजकल। अबे जीवन में चल क्या रहा है, बस बरमोडा ही मरमोडा। अपनी प्रैक्टिस में पता कहाँ से आया? पीक पे एक क्लॉक टावर। पीक पे भाई मरियो मत जल्दी से, मैं तो खेलना है। तो सही बात है, हमको नुबड़े चिमकांडी जैसे। हवेली में चले डबल डोर पर तो करने का पास। भाई गन मत उठाइए कोई सी भी, पास में पता नहीं। ओ भाई ओ भाई एक भी शॉटगन नहीं है। आजा इधर चल, सारी गन ड्रॉप कर दूँ मैं। भाई शॉटगन भाई रुक जा, इधर आजा, इधर होगी तो इधर आ। मैं डबल डोर जा रहा हूँ 2 मिनट। भाई ले M10 मिल गई। बोल रहा इधर आ भाई। लैग कर रहा है भाई, क्या हो रहा है पता नहीं, जीवन में चल क्या रहा है। स्पास है, आजा। कहाँ है स्पास? आ रहा हूँ। मैं कब से बुला रहा हूँ भाई, तो आएगा। अरे पढ़े तेरे पढ़े और मत आओ भाई, तुम तो ना को भाई जानी है उसको ऊपर आने दो, फिर मैं उसको खत्म कर दूँगा। भाई हो क्या है जीवन में चल भाई। दूसरी गन चलाना अलाउड नहीं है, शॉटगन ही है। हाँ भाई शॉटगन। क्या नूबड़ा है भाई बढ़िया चला, और कहीं से भी गोलियां चल रही। अरे यार नूबड़ी, भाई बड़ी मारना थी इसका पार्टनर भी गया। पार्टनर गया नहीं गया भाई। बाउंटी में से तो ड्रैगन अपने काम की नहीं है। स्टार वाला चल रही है भाई जीवन में हो क्या रहा है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। इतना ज़्यादा लग क्यों कर रहा है। तो कूद गया साला। नीचे है क्या? मेरे को एक ही बंदा दिख रहा है यहाँ पे।
आ गई इसकी वजह से। ओ ये रहा। गन नहीं है, नहीं तो मैं आ जाता, मेरे को पास दिला दे। आ जाओ ऊपर, ये ले इस पास। और तू ही है ना? नहीं हूँ भाई। थैंक यू अपडेट को सीधा उसको मार दिया मार दिया। भाई। लैग कर रहा भाई, मेरे को हो क्या रहा है पता मैं नहीं, बहुत लैग कर रहा है इसकी बात। आ जा, चल चल इसके पास चल। 2 मिनट रुक जा यार, ऑटो पिकअप बंद करना पड़ेगा भाई। लैग कर रहा है। शॉटगन में MP40 ले सकते हैं क्या? नहीं यार बंदा शॉटगन लाइक स्पास M10 ऐसी ले सकते हो। तो बताइए। M10 एक और स्पास मिल गई हमें तो। बंदे 2-2 दिख रहे हैं पर मैं शॉर्ट रेंज में। और एक और। ओ भाई साहब, ओ भाई। भाई तू उधर जा, उधर देखा। अरे यार किल चोर। अब तू देख बेटा, किल चोर। अब तो तेरे को कुछ देना ही साला। ये मेरा किल है बेटा। इसके पास भी अगर भटक गया ना तो उसके पास ही जा रहा हूँ। बस एम हो जाए, रेड हो जाए ना तो बस एक ही दौड़ करके चलना है। मेरा है वही मैं भी कह रहा था। ये वाला मेरा। तू मुझे मारेगा साले। कितना किलो भाई तेरे? 3 किलो। हाँ तेरे 4। बहुत यार। रुक जा रुक जा रुक जा, घर के अंदर है शॉट। ओ भाई अंदर ही रहे। थोड़ी बकरी और कोई और है। और ये मेरा है, इसको हाथ ही मत लगाना। इसको मत मारना, पहले ही बोल रहा हूँ। देखो मेरा एम तो हो जाए। क्या हेड पड़ा इसको भाई 154 का। भाई मेरे पास तो 5 ही मिली। रुक जा, मेरे को 2 मिनट कोने में जाके ऑटो पिकअप बंद करना पड़ेगा। हाँ भाई मुझे बंद करना पड़ेगा भाई। बार मूवी आ रहा है, बैग बना रहा है। नुबड़े इसके अंदर छुप जाना। मैं तो इसके अंदर छुप जा। ऑटो पिकअप। चल भाई ऑटो पिकअप हो गया। अगली बार गाइज आप बताना, अगली बार आपको कौन सा चैलेंज चाहिए, कौन सा हम चैलेंज कमेंट करें। सेक्शन में गाइस लिख हाँ दीजिएगा। सर, कमेंट सेक्शन में बताइएगा ज़रूर गाइज आपको कौन सा पहले तो चाहिए। बताना। बंदा चल, मैं जा रहा हूँ। M10 है क्या? हाँ दे दे यार। अबे मेरे पास है नहीं। इसके पास है तो दे दे। इसके पास नहीं है। ओ भाई कतई क्या हेडशॉट लगाया भाई साहब इसको। एक और बंदा है, वो मेरा है, वो मेरा है। उसको मत मारो, वो मेरा है, वो मेरा है। बोले वो मेरा है, मत मारो, मत मारो।
बस तेरे को दे दिया किल। मैंने इतना डैमेज लगा के, भाई बहुत ज़्यादा डैमेज लगा था मेरी तरफ से इसको भी। कितने नूब बंदे आए भाई, मेरे को तो पता नहीं क्या हो रहा है भाई। भाई मार उनको, भाई तू ही मार सकता है, मार साल। डैमेज पड़ा, पीछे से एक और बंदा आ गया। कोई दिक्कत नहीं भाई। आ यार क्या, कोई बात नहीं गाइस, हमने अपना बेस्ट दिया है। डैमेज तो देखो, कोई बात नहीं, 8 नंबर है। अगली बार से पूरा ट्राई करेंगे। नूब थे इसीलिए कुछ ऐसा हुआ। मैं आपको पहले ही बता दिया था कि हम नूब है, अभी बिगनर्स है। भाई वी आर नॉट बिगनर्स, ओके ओके। पर गाइस 66 बैच हो गए। क्या है ये भी खुलता है। तो गाइस इसी वीडियो के साथ आपसे अलविदा लेते हैं, मिलेंगे अगले वीडियो में। ओके गाइस, चल देख सकते हैं गाइस हमारा गिल्ड भी है, मैंने गिल्ड भी बनाया है देखिए। और ये देखो गिल्ड का नाम है किलर यो ब्रो। और मेंबर्स इतने सारे हैं अभी तक तो। देखिए ये है रॉयल की, मतलब ये मैं ही हूँ, ये है टेक्निकल तनिष्क, ये बॉस है और हैक्समोन, और ये वरुण। ये मेरी दूसरी आईडी थी, इसमें पहले खेलता था। देखिए ये मेरी दूसरी आईडी थी, ये मैं अभी 4 महीने से इस आईडी से खेलने रहा हूँ, पर ये मेरी दूसरी आईडी है। अभी ये मैंने बिगन करी है, नई आईडी बिगन करी है, ये वाली मेरी नई आईडी है। और ये है तनिष्क भाई की आईडी, कहाँ गए भाई, ये तनिष्क भाई की आईडी है, ये भी मेरे गिल्ड में है। तो ये गाइस प्लीज़ सब्सक्राइबर्स एंड प्लीज़ प्ले एंड अगर आपको हमारे साथ खेलना है तो प्लीज़ हमको कमेंट सेक्शन में आप अपनी आईडी बता सकते हैं। सो गाइस आपको अगर हमारी आईडी में आपको रिक्वेस्ट भेजनी हो तो आप हमें पहले कमेंट कर देना आपकी आईडी क्या है, उसके बाद हमें रिक्वेस्ट भेजना ताकि आपकी आईडी हम एक्सेप्ट कर सके आपकी रिक्वेस्ट को। हमारी मेरा आईडी जो है वो है तनिष्क 3014R और वरुण भाई की जो आईडी है वो रॉयल की 2421R। और मेरी दूसरी आईडी पे है वरुण, ये देखिए, ये स्टाइलिश फॉन्ट्स में गाइस, इसलिए आपको आईडी नंबर बता देंगे हम। ये स्टाइलिश फॉन्ट्स में, ये मैं कब से खेल रहा था, देखिए देख सकते हैं, ये मेरी दूसरी आईडी है। और गाइस चाहिए तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, मेरी आईडी है तनिष्क 8447 और मेरी टिकटॉक आईडी है टेक्निकल वरुण। सो प्लीज़ फॉलो अस एंड सब्सक्राइब अस। तो चलिए गाइस हम इसी वीडियो के साथ आपसे अलविदा लेते हैं और सपोर्ट अस गाइस, बाय।